हेलो दोस्तों, आप सभी का फिर से स्वागत है मेरे एक और नए वीडियो में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग ये जानेंगे कि कॉमेडी वीडियो के लिए कॉमेडी साउंड इफ़ेक्ट आप कहां से डाउनलोड करें। बहुत सारे कॉमेडी क्रिएटर ये करते हैं, कहीं से भी कॉमेडी साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड करके अपने वीडियो में इस्तेमाल कर लेते हैं, जिससे बाद में कॉपीराइट आ जाता है। तो इस समस्या का समाधान आज की इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले आपको ये बता दूं कि अगर आपने मेरा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो इसके लिए आपको सबसे पहले जाना होगा प्ले स्टोर पर, और वहाँ पर आपको सर्च में जाने के बाद सर्च करना है नाइजीरियन कॉमेडी साउंड्स इफ़ेक्ट। इतना सर्च करने से ही पहले नंबर पर जो ऐप्स आएंगे उस ऐप को आपको जो है कर लेना है डाउनलोड। जैसे ही आप डाउनलोड कीजिएगा, ऐप को इंस्टॉल कर लीजिएगा, उसके बाद ऐप को ओपन कीजिएगा। उसमें बहुत सारे साउंड इफ़ेक्ट्स आपको मिलेंगे जो आप अपने वीडियो में इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे कोई कॉपीराइट नहीं आएगा।